फिर से। तो वेलकम टू रिधवांश गेमिंग। मैं हूं ऋतिक और आज इस चैनल पे ये चीज पहली बार होने वाली है, अनबॉक्सिंग वीडियो। चलो तो हम करने वाले हैं बेब्लेड की अनबॉक्सिंग। और ये बेब्लेड है मेटल मास्टर फ्यूरी, और इसके अंदर मेरा फेवरेट कैरेक्टर शींगा है। इसका बेब्लेड पेगासस होता है, और ये रहा लॉन्चर, और ये इसका ओपनर, और ये है हमारा डार्क बुल बेब्लेड। और इसके अंदर है और स्ट्रिंग होती है, एक तो थोड़ी पुलिंग कॉर्ड होती है, और स्टिकर्स होते हैं। और इसके पीछे भी है कुछ बेब्लेड, ध्यान से दिखाता हूँ आपको। ये एक लियोन है, एक बिग बैंग, सॉरी ये एल ड्रैगो है, और ये बिग बैंग पेगासस, और इस वाले का नाम भी बता। मैंने ज़्यादा कुछ देखा नहीं हुआ बेब्लेड। मैंने तीनों सीरीज देख रही है। 3 सीरीज होती है। एक होती है, फर्स्ट होती है प्लास्टिक जेन, और दूसरी होती है मेटल फ्यूरी जेन, और तीसरी होती है बर्स्ट जेन। जेन मतलब जनरेशन, ठीक है। तो फिर स्टार्ट करते हैं, और आज हम इसको ट्राई करके भी देखने वाले हैं। तो आपके सामने कर लेते हैं। बोरिंग, हाँ स्टिक। एक सेकेंड, लिया हमने है डार्क बुल, और हमें मिला एल ड्रैगो की स्टिकर्स। क्या बात है। और ये इसकी पुलिंग कार्ड, हमें बेब्लेड से मतलब है। और ये इसका कवर है, इसका कवर है। और ये रहा खतरनाक लॉन्चर, टाइटल की है। और ये है सबसे स्पेशल थिंग, इतना ढीला क्यों है अन्यथा। और ये है हमारा दा स्पेशल थिंग, डार्क बुल बेब्लेड। चलो अब इसको जरा सा ठीक कर लेते हैं, बहुत ढीला हो गया। इसको ओपन करते हैं पहले सर। ओके, हो गया। ओके, ओपन तो कर लिया मैंने, और इसके अंदर पर ढीले हो गए हैं। इसको मैंने अब अच्छी तरह कैमरा थोड़ा सा पास कर लेता हूँ मैं। ओके, हो गया। तो ये है इसका बिट, जिसका नाम होगा बिट बीस्ट। इसकी टिप है, और इसकी मेटल रिंग, और ये प्लास्टिक रिंग। अब हम इसको करेंगे फिक्स फिर से। ओके, जुड़ गई इसके साथ। इसके बाद हम लगाएंगे बिट, इसके नीचे लगाएंगे। ओके, हिल जाता है। मैंने एक बार पहले भी लिया था ऐसा बेब्लेड। अब मैं इसको बना रहा हूँ फिक्स, कि ये अब ढीला ना हो। ये क्या फिक्स नहीं हुआ, शिट। जल्दी हो जा, हो भी नहीं रहा है। उल्टा मारो, सुपर टाइट कर देता हूँ मैं। सुपर टाइट हो गया, हाँ अब नहीं ढीला, थोड़ा सा और कर देता हूँ। फुली टाइट हो गया। अब हम इसको ट्राई करते हैं, चला के देखते हैं। ज़रा सा नया बेब्लेड है, हमारा फेवरेट है। मेरा फेवरेट डार्क बुल और पेगासस है, और सारे जो 3 मेन होते हैं, मुझे पता है 3 होते हैं मेन। और हाँ, एक लिब्रा होता है, और एक ये डार्क बुल है, और एक होता है एल ड्रैगो, पेगासस होता है, लियोन होता है, और कौन सा होता है, हाँ एक डियाब्लो नेमेसिस होता है, और नहीं मुझे अभी याद, एक और होता है, कौन सा होता है, हाँ एक ईगल वाला भी होता है कुछ। ये मैंने मेटल सीरीज मेरी फेवरेट सीरीज है, रख के दे रहा है इसके अंदर। अब इसको हम लॉन्च करने वाले हैं। इधर रहा कैमरा के सामने हीरो बनना चाहते, आज तो एक्टर है, बेब्लेड एक्टर, न्यू एक्टर रिधवांश ब्रोस का तीसरा मेंबर देख लीजिए। मजाक कर रहा हूँ, कोई तीसरा मेंबर नहीं। हम इसको लॉन्च करते हैं।
लॉन्च हो सकता है, मैं दूर से लॉन्च करता हूँ। ओके ओके, अब मैं इधर से लॉन्च। ये देखो गॉश कितना मस्त चल रहा है, वही मजा आ गया यार वीडियो मजा आ रहा है उसको चलाने में, इसको ये घुमाने में बड़ा मजा आ रहा है। एक तो लॉन्चर को मैं फुल स्पीड में लॉन्च करना हूँ, मेरा कैमरा गिर गया यार, सॉरी गाइस। ऐसे कर लेते हैं उसको मैं। ओके हो गया, दिख रहा हूँ ना मैं आपको, दिख रहा हूँ मैं, इतना ग्लो की मार रहा हूँ। ओके हाँ नॉर्मल हो गया, अब भी ग्लो मारी जा रहा हूँ मैं। हाँ कैमरा के अंदर प्रॉब्लम हो गई, ये लाइट की वजह से है, लाइट ऊपर चल रही है। मैं पूरा चिट्टा कूल लग रहा हूँ मैं। I'm Canadian. I'm making video. I'm launching a Beyblade. मुझे इंग्लिश आती है, मैं से बोल रही है। रेडी स्टार्ट, लेट इट रिप। सोफे के ऊपर चल रहा है पागल, ये है सबसे पागल बेब्लेड। इसके बहुत देखे मैंने प्लास्टिक जनरेशन, तो सबसे अच्छी मुझे प्लास्टिक जनरेशन और सेकंड जनरेशन मेटल सीढ़ी अच्छी लगती है। सबसे अच्छी तो सबसे इनमें से अच्छा मैं आपको मतलब रेटिंग देता हूँ इनमें से सबसे अच्छी। सबसे पहले सबसे लास्ट में है वो एक बेब्लेड आते हैं, उनको ऐसे लॉन्च करके ऐसे करते हैं, वो कार जैसे होते हैं, सबसे गंदे लगते हैं। जब भी वो वाला शो लगता है ना मैं बोर हो रहा होता हूँ, जैसे लगती है ना प्लास्टिक, मतलब प्लास्टिक या फिर ये मजा आता था देखने में। इसके अंदर मेरा फेवरेट कैरेक्टर की फोटो भी बनी हुई है, चिंगा, और ये जो बच्चा है बनाना इसका लीब्रा, और ये है चिंगा, और ये एक बच्चा होता है इसका लीब्रा होता है बड़ा खतरनाक, और ये इसको चिंगी बुलाता है, ये छोटा बच्चा इसको चिंगी बुलाता है। अब तो फिर से ट्राई करते हैं एक बार, और ये ले मज़ा आ गया, बहुत मज़ा आ रहा है। इसमें ना एल ड्रैगन के स्टिकर नहीं लगाने हैं मैंने, इसको जब मैं एल ड्रैगन लूँगा ना एल ड्रैगन के ऊपर लगा दूँगा। वैसे है बड़ा बेब्लेड मस्त, मज़ा आ गया चलाने में। और इसका बीस्ट कैसा ऐसा, अरे दिख रहा है क्या आपको? अच्छी तो दिख नहीं रहा लगता है, रुको यार। दिख रहा है, यहाँ से दिख रहा है, थोड़ा थोड़ा दिख रहा है यार, आपको नहीं दिख रहा अभी, तो अब इसको हम नीचे लॉन्च करेंगे, ठीक है। ये दिमाग है और ये लॉन्च करने वाला है, तो लॉन्च कर, चक्कर जो टक्कर, तो मस्त चल रहा है गाइस, ये देखो है ना, मजा आ गया यार, कूल है बड़ा बेब्लेड। आई लाइक दिस बेब्लेड वेरी मच। राजू फिर से करेगा, आजा बेब्लेड पकड़। ओके जल्दी कर, टाइम नहीं है, इधर देख, डाल दिया ना मस्त अपना बेब्लेड भी पकड़, अच्छा डाल जल्दी कर, हाँ। कर, मैं बैठ रहा हूँ आराम से। ओके हो गया लॉन्च। आवाज से आ रही है इससे, नॉइज अटैक। नॉइज अटैक कौन सा होता है? हाँ मस्त है बेब्लेड। ओके तो गाइस आज के लिए इतना ही, तब तक कल है बोला मेरे से भी बाय बाय।